Yes, we meet again. Welcome, welcome, welcome. So good to see you. And first of all, the first and foremost thing that I want to ask you is, we've seen you in these fishtail gowns and, you know, you've sizzled on the red carpet, but this time it's a fishtail, like what? Oh, wo tail itna bhari tha that I couldn't get up. I'd have to have 3-4 people pick me up because it was so heavy. Right. So it was a real mermaid sail that they make for professional use. Right. So I'm sure ab wo jo wo channels dikhate na khoj wale aur jane ka to wahan pe bhi bahut log bolenge ji haan hum kehte the na mermaids hoti hain aur wo aisi dikhti hain. Give her a big round of applause, ladies and gentlemen. Sunny Leone hamare saath. Did the guys wo bhi jungle mein haan wo bhi jungle mein कैसे पहुंची मुझे मालूम नहीं है. ऐसा कलरफुल जंगल हमें मिल जाता हम तो वहीं पड़े रहते. ऑलराइट, यू नो, डिड द गाइस कंप्लेन कि यार हमको बहुत हिलना डुलना पड़ा, बट एक्चुअली वो फाइट कर रहे थे क्योंकि वो भी मरमेड कॉस्ट्यूम पहनना था. क्या करे, सॉरी गाइस. ओके, सो जस्ट किडिंग. कितनी सच्चाई है इसमें, वी विल गेट टू नो. बुला लेते हैं यहाँ पे, गिव इट अप फॉर सनी सिंह एंड ओमकार कपूर, लेडीज एंड जेंटलमैन. द पंचनामा बॉयज हुआ झूठा कहीं का ना हो. 19th को हम देखेंगे कितने झूठ बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं. Well, hi, welcome, bye. Good to see you guys. And sabse pehle mujhe bata do, this thing, you know, we are talking about the trailer. Just tell them the truth. You both were fighting over the mermaid tail. Just tell them. Were you guys fighting up for? Yes, sir. हमारी कभी लड़ाई हुई नहीं है. मतलब हम करते भी नहीं हैं. अच्छा? नहीं. मतलब हम सबके सामने नहीं करते. हमारे अकेले में अलग बात है. जितनी होती है हमारी वैनिटी वैन में खूब होती है सामने. लेकिन एक चीज जो आप सबके सामने करते हो और फिर ऐसा फ्लिप मार जाते हो, दैट इज वैसे तो बड़े शेर बनते हो लड़कियों के मामले में दोनों. मूवीज झूठा कहेंगे तो झूठ तो बोलेंगे ना. अच्छा अच्छा अच्छा. असली में इक्वेशन कैसी है, बिकॉज दिस यू नो दिस इज अगेन लाइक वी सीइंग यू फॉर द सेकंड टाइम. एग्जैक्टली. तो हमारी पहली में ही हमारी इतनी अच्छी इक्वेशन बन गई थी कि उसके बाद ये सिर्फ मेरी तरफ देखता है और मैं इसकी तरफ देखता हूँ और हम समझ जाते हैं क्या, हमें कुछ कहने की जरूरत नहीं. वही बात है, पहले इतनी अच्छी बन गई थी, अब बनाने की जरूरत ही नहीं है. मैं सनी से रिक्वेस्ट करूँ कि साइड हो जाए, मतलब एक दूसरे को देखते हैं. नहीं नहीं, हम Yeah, it's called bromance. Like जब आपको react करना होता है तो acting करते हैं तो ऐसे. कितनी innocence है, देख रहे हो चेहरे पे कितनी innocence. और कोई घमंड नहीं किया इन लोगों ने. Sunny, how was it? You know, did these guys, you know, play a prank on you or something on while shooting for this song? No, we actually didn't get that much time to spend together. We just got the time to spend during the song and that was it. And a lot of shots were separate and some were together. So It was a lot of fun. They didn't play any pranks. They were like, very well behaved. The music well is such कि बहुत party number है और हम जब shoot भी कर रहे थे तो यही था कि we were grooving this and that because it's Yo-Yo Honey Singh song. Yes. And we all were together, so yes. We had a great time shooting and plus now while driving also we keep listening to it. Right. जी हाँ, क्यों इनके साथ हम मस्ती कर नहीं सकते. जैसे आप देख रहे हैं गाने में वो मर्मेड सूट में थी तो हम उनसे दूर से ही बात कर रहे थे. अच्छा. हाँ, तो बंधी हुई थी इसलिए. वो बंधी हुई थी इसलिए आप लोग दूर से बात कर रहे हैं. गुड वन, गुड वन. ओके, दिस वन्स टू द बोथ ऑफ यू, लाइक द गाइस. मेरे को बोलो कि लाइक व्हेन यू गॉट टू नो दैट सनी इज गोना बी देयर ऑन द सेट, हाउ वाज इट, हाउ एक्साइटेड वर यू? देखो सच सच बताना. लाइक सनी इज ऑलवेज एक्साइटेड फॉर सनी. लाइक वो तो बात है ना कि आई रिमेंबर लाइक when I used to watch his songs and everything, so I was happy that she's there, Yo-Yo Honey Singh is there, and yes. We all are there together. Yes. So the shoot was really amazing. While shooting, we had a great experience, as I said. Yeah. So it was great, yeah. Yeah, and it was great opportunity actually, because I've looked forward to her songs. I've loved all her songs, right from Baby Doll to every song. And then we happened to go to Thailand and shoot this song and it turned out very beautifully. So we're happy about it. It is superb, yeah, and we just saw the response here. Yeah. With this, ladies and gentlemen, I'd like to invite on stage the captain of the ship who's done all this. He's a rock star, yeah. Give it up for Sameep Kang, ladies and gentlemen. A rock star, Punjabi filmo mein kamal dhamal kiya hai, acting kiya hai, and now he's here. Sir ji, kamal kar diya aapne. Congratulations. Hai na, ekdam aisa kamal ka gana humne yahan dekh liya. How was it, you know, directing the Panchnama guys? Ab inko jab jhoota banana tha, inke andar wo cheez thi pehle se ya thoda dalna pada? एसोसिएशन ज़्यादातर यंग लोगों के साथ होती है जी. तो ये इनका यूथ कनेक्ट तो है क्या पंचनामा की वजह से. तो ये फिल्म झूठ पे बेस्ड थी, तो आई थिंक ये परफेक्ट कास्टिंग है. इनकी आपस की वो भी है बहुत अच्छी, केमिस्ट्री भी बहुत अच्छी है, तो बहुत मजा आया काम करके. दैट्स दिस थिंग दैट आई हैव टू पॉइंट आउट एंड वो है डायलॉग्स. यू नो, जिमी सर के डायलॉग हो, ऋषि सर के हो, या पूरी कास्ट के, दे आर सुपर्ब. उस पे कितना काम किया कि भैया पंच चाहिए.
देखिए वो तो ऐसी फिल्मों की मेन चीज तो वही होती है कि अगर आप हंसा पाए, हंसाते डायलॉग्स हैं, तो ये मैं क्रेडिट दूंगा जो हमारे फिल्म के डायलॉग राइटर हैं वैभव और श्रेया, उनको बहुत अच्छे डायलॉग लिखे उन्होंने, फैंटाबुलस जॉब, उनके लिए जोरदार तालियां हो जाएं एक बार यहाँ पे। एंड सर आपके लिए भी वेलकम टू बॉलीवुड, आई वुड से थैंक यू, थैंक यू, दिस इज वन धमाकेदार डेब्यू फॉर यू। थैंक यू सर, थैंक यू। He has been the king out here and देखिए वो ये बहुत ही बड़े डायरेक्टर है जैसा आप देख सकते हैं। बिल्कुल बोला भी था कि यू नो ही इज मेकिंग वेरी एक्साइटेड बिकॉज ही इज देयर एंड द मेकर्स एंड एक्टर्स। सो व्हाइल शूटिंग ऑल्सो ऐसा होता था कि हमें पता था शॉट पे जाना, बट हंसते पहले थे कि डायलॉग्स तो हैं, बट वो फन इतना था, मजा इतना था, इन्वॉल्वमेंट इतनी थी और शूट भी अच्छे से हंसते हंसते हमने पूरे कम्प्लीट। You'd like to add something to that? He's like man of few words, यार देख लिया ना मेरा काम। मतलब मजा आया। मैंने तो generally पंजाबी films direct की हैं, comedies, तो पंजाबियों को हंसाना तो और मुश्किल होता है। वो वैसे ही पहले ऐसे उसमें होते हैं, attitude में होते हैं। Dad हंसा। You have Sunny Leone का ये वाला song, तो मतलब अब तो जी out of the park. And now, ladies and gentlemen, it's such an honor to invite on stage the man behind all this, who's backed this project, and he's done it with full honesty, full integrity. Give it up for Mr. Kamal Mukut, ladies and gentlemen, please. जोरदार तालियां हो जाए सर के लिए। एंड उनके साथ अनुज शर्मा साहब इज नॉट हियर, बट मिसेस किरण शर्मा आई थिंक शी इज हियर, सो वुड लाइक टू इनवाइट हर ऑन स्टेज। एंड ऑल्सो द वेरी गॉर्जियस एक्ट्रेस जिनको अभी हमने देखा यहाँ पे, इससे पहले भी अपना काम उन्होंने हमको दिखाया एंड वी लव्ड हर वर्क। गिव इट अप फॉर निमिषा मेहता, लेडीज एंड जेंटलमैन, शी इज ऑल्सो हियर। वेलकम, वेलकम। Good, good to go. Thank you so much. जी, now it's over to the media. हमारे जो भी सवाल जवाब हैं हम कर सकते हैं। Light छेड़ो मत यार। Light मत छेड़ो भाई। और भी बहुत कुछ है। आइए। Okay, तो आप में से सबसे बड़ा झूठा कौन है? And set पे अगर मैं बात करूँ, on location की बात करूँ, सबसे ज्यादा झूठ आप में से कौन कौन बोलते हैं? झूठ बोलना सिखाया ही इन्होंने। जी जी, तो हमें हमारी सारी स्कूलिंग सर के यहाँ से हुई है। हम हर सीन के पहले हर चीज के बारे में समीप जी सिखाते थे। हाँ, ये झूठ बोल रहे हैं। क्या कहता है? ये झूठ बोल रहे हैं। सनी जी, आप कितना झूठ बोलती हैं? सच सिर्फ सच बोलती हूँ, मेरे में ये वो लाइफ का मंत्रा नहीं है। एंड जब आपको पता चलता है कि आपके स्टार कास्ट ने आपसे झूठ बोला है, आपको चीट किया है? नहीं सर, आई वाज ओनली देयर फॉर जस्ट तो खामखा इल्जाम लगा रहे हो यार। ऐसे हम झूठ बोलते हैं ना कभी कभी? ऐसे नहीं बोलते यार, हम आपस में नहीं बोलते, हम आपसे कहेंगे कभी कभी। मैंने गाने में सुना कि आप लोग कब से बोल रहे हैं कि मैं अपने आप की नहीं सुनता, अपने बाप की नहीं सुनता, तो आप हमें बताएंगे कि आप लोग किसकी सुनते हैं आखिरकार? किसी की नहीं, अपने बाप की नहीं सुनते तो किसकी सुनूंगा सर? तो आपने वही तो गाने में करीबी दोस्तों की सुनते होंगे। जी जी जी, सनी लियोनी जी की सुनते होंगे आप। इनके इनकी बात को मना कैसे कर सकता है कोई? ऋषि जी क्या? ऋषि जी की तो आप जानते हैं कि उनकी थोड़ी तबीयत, ही इज अनवेल, सो अनफॉर्चुनेटली ही कुडंट जॉइन अस टुडे, बट हिज विशेस एंड हिज ग्रीटिंग्स आर विद अस। Liars need to have a good memory. So what was that one lie that jahan pe, you know, your memory really got into a test? नहीं, वो क्या होता है ना, कलेक्ट होता है, जैसे कमल जी ने कहा कि एक झूठ छुपाने के लिए आपको 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, तो वो कलेक्ट होता जाता है। तो जैसे आप फिल्म भी जब आप देखेंगे तो सीन वन से लेके क्लाइमैक्स तक, जब क्लाइमैक्स तक हम पहुंचते हैं तो हमारे पास इतने झूठे हमें खुद याद नहीं है, तो हम कन्फ्यूजन में फंसे रहते हैं। रियल लाइफ में आपका भी तो वही होगा घर पे कि झूठ बोलने की कोशिश कर, सोच रहे हो क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, उसको सच के सच के तरीके से बोलना है, तो सब बोलते हैं, स्कूल से शुरू करते हैं, कॉलेज पे जाता है, फिर आगे भी जाता है। एक जो झूठ होता है जो अच्छा हो, अच्छे के लिए हो, तो आई थिंक इट्स गुड। अरे मैंने बोला था मैं झूठ नहीं बोलती हूँ, इसलिए मैं फंस जाती हूँ हर बार जो भी बोलती हूँ। आई गेट स्टक, सो
I actually don't remember an incident where I was told a lie and then had to tell another and had to tell another. Sorry. अक्सर ये झूठ बोलते हैं ना कि कहाँ हो? बस यहीं, पांच मिनट बाद. Actually तुम्हारी बात कर रहा, तुमने खुद ही बोल दिया. अक्सर प्यार में कहा जाता है. जी जी, देखिए ये जो झूठ है, ऐसे झूठ हैं जो अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ बोला जाता है, जो फिल्म में दिखाया गया. ये ऐसे झूठ होते हैं, अगर पकड़े भी जाएं तो फैमिलीज, आपको पता है, जो मर्जी है एंड में माफ़ तो कर ही देते हैं, तो वो हम लिबर्टी ले लेते हैं ऐसा झूठ बोलने की. तो ये जो टाइटल है वो इसीलिए है कि हर आदमी हर रिलेशनशिप में झूठ बोल रहा है अपना फ़ायदा करने के लिए, लेकिन किसी का नुकसान करने के लिए नहीं है. तो है तो लाइट हार्टेड फिल्म, ऐसे किसी का नुकसान करने वाला झूठ नहीं बोला. जी आई वुड लाइक टू एड ऑन, इसमें इन लोगों ने ऋषि जी के साथ काफ़ी मस्ती की है. जैसे हम लोग होते हैं भाई यूथ, और पेरेंट्स को हम कैसे कैसे तरीकों से बेवकूफ़ बनाते हैं अपना उल्लू सीधा करने के लिए. सो इट्स ऑल अबाउट दैट, टू कनेक्ट द यूथ विद देयर पेरेंट्स. सो इट्स अ वेरी हिलेरियस एंड कॉमेडी मूवी. सनी हाय, दिस क्वेश्चन इज टू यू. सो वी आर हियर, सो वी आर हियर टू सेलिब्रेट द लॉन्च ऑफ योर शो. सॉरी सर, एक सेकंड. हमारे पास यहाँ दो दो सनी है सर. हाँ, तो आप क्लियर हो जाइए सर. ओके, दिस इज फॉर सनी लियोनी. हाँ जी. वी आर हियर फॉर द लॉन्च ऑफ योर सॉन्ग विच इज बाय हनी सिंह. So I want to know from you, there's a complaint that has been filed against him for vulgar lyrics against a woman in a song Makhna. So what do you have to say about the case and about him for being this? Sure. अगर मुझे वो case report मुझे भेज सकते, then मैं पढ़ सकती हूँ, then मैं आपको जवाब दे सकती हूँ. ठीक है? सर मेरा एक सवाल है आपसे सर. आपको ये गाना कैसा लगा सर? माइक पे बताओ सर. इसमें तो चेंज हो गए सारे. अच्छा लगा ना सर? बचपना याद आया ना सर, नॉटी वाला. जी ये सवाल सनी जी ओमकार जी के लिए. जी झूठा कहेगा, ये वर्ड जब यूज करते हैं वो भी इस तरीके से होता है कि चल झूठा कहेगा, मतलब ये कहीं ना कहीं मस्ती होती है. ये कहीं ना कहीं मस्ती होती है. तो जाहिर सी बात है, ये फिल्म के शूटिंग के दरमियान आप लोगों ने बहुत से ऐसे इंसिडेंसेस आए होंगे जहाँ ये महसूस किया होगा किसी ने आपसे मस्ती की. यस, जब हम वो जंगल में थे, इट वॉज लाइन प्रोड्यूसर आ रहा था कि बोल रहा कि सारे वो जो कैसे बोलते हैं और जानवर जो रिलीज करते, बिकॉज वॉज वन ऑफ दीज बिग फ्री पार्क, लेट द एनिमल्स फ्री एट नाइट. एंड वो बोल रहे थे कि वो आ रहे हैं, वो सेट पे आ रहे हैं, हमको जल्दी शूट करना है. एंड वो इतना तकलीफ हो रहा था दैट ही स्केयर्ड अस ऑल. ओके, मतलब ये आप में सच में डर आ गया था. कहानी पूरी झूठ के बारे में बताई है, तो मतलब खूब सारे इंस्टेंसेस थे एक्चुअली. हमने वी वर देयर अराउंड 30-40 डेज इन मॉरिशस शूटिंग द फिल्म. And it was like a family. It was a lot of fun. Shoot और पैकअप के बाद का टाइम पता नहीं चलता था, कोई फ़र्क नहीं लगता था. ऐसा लगता था बस फैमिली साथ में मस्ती की जा रही है, एक अच्छी फिल्म बनाने की कोशिश थी. सो इट वॉज अ लॉट ऑफ फन एक्चुअली. वी हैड, हम सब ने एक दूसरे की टांग खींचते थे, मस्ती करते. हाँ मतलब ये झूठ तो कोई मतलब बोला ही नहीं किसी ने. मतलब मेरी जो टीम थी, जो मेरे दोस्त की हेयर मेकअप है, वो मुझे झूठ बोलते थे. मैं कहाँ है सर, आ रहा हूँ ना सर, मेरा ये काम था सर, ये काम था. तो मैं आई यूज टू वेट कि भाई आ जा, अंदर आ जाओ कर लो. तो ये सारी चीज़ें, बट वी ऑल हैड फन एंड शूटिंग विद ऋषि वॉज अ लाइक अ मोमेंट एंड प्लेजर. एंड तो हम सब की वो केमिस्ट्री थी, तो जब भी आते थे तो हंसी मजाक वो चलता ही रहता था. नम्रता जी से बात करेंगे, पूछेंगे कि कितना झूठ लगा इनके बातों में अभी. कितना झूठ लगा इन सब की बातों में. आई मीन ओमकार इज अ मास्टर ऑफ लाइंग. एंड सनी, आई ऑलरेडी सेड, सनी वाज ऑलवेज लेट ऑन सेट, ऑलवेज मेड अस वेट. विद सनी, विद सनी, मेंशन विद सनी. सनी सिंह ये वाला क्यों हंसते बाहर निकलेंगे आप? वी कैन फील दैट, वी कैन सी दैट. जी किरण, किरण जी फिल्म के प्रोड्यूसर हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? झूठा कहीं का फिल्म का नाम है, तो
शूट के लिए आपने पैसा क्यों लगाया, मतलब क्या रीजन था? पैसा इसलिए लगाया लोगों को एंटरटेन करने के लिए, तो कोई ना कोई तो मुद्दा होना चाहिए ना, तो झूठा कहीं का हमने पकड़ा ये वर्ड, और ये सोसाइटी में है ही, थोड़े स्टेप में कहीं जाओ फट कोई बोलता है झूठा कहीं का, झूठा कहीं का। सो ये पकड़ के इसको हमने स्टोरी लाइन डेवलप की, एंड मतलब अच्छी, इट्स रियली एंटरटेनिंग फॉर द यूथ एंटायरली, एंड इट्स अ फैमिली एंटरटेनमेंट। जैसे आपने देखा अभी सनी जी को भी बड़ा अच्छा हम लोगों ने प्रेजेंट किया है, इनकी टोटली इमेज आई थिंक अब आप ही देख रहे हैं, बहुत अच्छी लग रही है जी, थोड़ा चेंज होगा। मम्मी तरह देखेंगे उन्हें। सनी सामने, वन लास्ट क्वेश्चन वी टेक जी। सनी आपके सामने यहाँ पर, यस सर, कैमरे के पास, विकास फ्रॉम न्यूज़ नेशन, आपसे सनी लोनी प्लीज। अभी हम लोगों ने देखा ये गाना जो है लिरिक्स वाकई बहुत ही अलग ही है, मतलब बचपन की यादें हमको ताज़ा हो जाती है कि मछली जल की रानी है। लेकिन बात जल की करें तो जल आने वाले दिनों में, मतलब नीति आयोग की रिपोर्ट है कि आने वाले दिनों में बहुत शॉर्टेज होने वाली है जल की, तो इसको वाटर कंजर्वेशन को किस तरीके से आप लोग देखते हैं, और कोई मैसेज अगर देना चाहें लोगों को? I can only speak on behalf of myself and my family. We have turned into a no bottle, buying no bottles of water anymore. We bring in big, what are they, like 10, 15 liter bottles, and we consume that in reusable bottles. We are no longer throwing plastic in our trash cans. So I hope everybody out there does that as well. That's a brilliant step. Hello. Hello. Ji. Sunny ji, aap yahan par jal pari bani hai. Sunny, yahan par aap jal pari bani hai. Kya aap television ki nagin banna pasand karenge? Would you like to do a nagin show? Aap पसंद करेंगे आप एकता कपूर? अगर चांस मिलता है सर बिल्कुल करूंगी। तो आप पसंद करते इस तरह के शो? आप मुझे, यू नो, मुझे शोज काम करना अच्छा लगता है, अगर वो स्टोरी मैच होते मेरे लिए देन ऑफ कोर्स आई वुड लव टू डू इट। वो कोबरा कितना खूबसूरत था जिसको देखा हमने बिल से निकल। That's all we have for you. Yeah, that's all we have for you. Thank you so much, ladies and gentlemen. You guys have been wonderful. We'll have a quick photo op and then thank you guys. Thank you so much. एक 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 मैसेज देता हूँ आपको। 30 years पहले जो झूठा कहीं का बनी थी और आज के झूठा कहीं में एक ही कॉमन फैक्टर ऋषि कपूर। वाह, दिस इज द मोर इंपॉर्टेंट फॉर अस, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, एंड आई एम श्योर यू नो ही इज देयर, हिज ब्लेसिंग्स आर विद अस ऑफ कोर्स विद द एंटायर टीम। एंड सर रिस्पांस तो मैंने देख लिया, जब भी हम सोहम रॉकस्टार की बात करते हैं, आप लोगों की बात करते हैं, इट्स ऑलवेज लाइक अ फैमिली, यू नो, जो आप लोग शूट करते हैं, दिस इज व्हाट वी कैन सेंस राइट नाउ। कांग्रेचुलेशंस टू यू गाइस, वी विल हैव अ क्विक फोटो ऑप एंड देन वी विल रैप अप द होल एंटायर थिंग, राइट? थैंक यू।